बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। आज 1 दिसंबर बुध, साल के आखिरी महीने के पहले दिन मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा, ख़तरनाक शदीद धुंध और सर्दी की सूरत हाल क्या होगी, और 4-5 दिसंबर से मुल्क के किन किन इलाकों में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश, बर्फबारी और यालाबारी का इम्कान है। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के साथ हाजिर हूँ। मौसम की हर अपडेट से लम्हा बालम्हा बाखबर रहने के लिए बराए मेहरबानी वेदर लवर्स चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी कर दें। बहुत शुक्रिया। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक आज 1 दिसंबर बुध के रोज़ और आने वाले मज़ीद चंद रोज़ तक भी मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में बदस्तूर मौसम खुश्क और सर्द रहेगा और बारिश का कोई इम्कान नहीं। मुल्क के सिर्फ शुमाली पहाड़ी इलाकों में चंद एक मकामात पर हल्की बारिश और बर्फबारी हो सकती है। ताहम नाजरीन, पंजाब के मैदानी इलाकों में शदीद और ख़तरनाक धुंध का सिलसिला शुरू हो चुका है। लाहौर, नारोवाल, सियालकोट, शेखुपुरा, फैसलाबाद, भावलपुर, भावलनगर, साहिवाल समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में आज भी मज़ीद धुंध पड़ने का इम्कान है और आने वाले दिनों में सुबह पंजाब में धुंध की शिद्दत बढ़ने के साथ साथ धुंध का सिलसिला सुबह सिंध और मर्दान, पेशावर, चारसदा, सवाबी समेत सुबह खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों तक भी फैल जाएगा। इसलिए शहरियों से एहतियात की अपील की जाती है। दिसंबर के पहले 10 दिनों के दौरान और दिसंबर का पूरा महीना मुल्क के मैदानी इलाकों में ख़तरनाक धुंध और मुल्क के शुमाली पहाड़ी इलाकों समेत मुल्क भर में शदीद और ख़तरनाक सर्दियाँ पड़ने का इम्कान है। इसलिए नाजरीन, अभी से तैयारी मुकम्मल कर लें। बारिशों और बर्फबारी के हवाले से बात की जाए तो कई हफ्ते मुसलसल मौसम खुश्क रहने के बाद मुल्क के शुमाली पहाड़ी इलाकों कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, बालाई खैबर पख्तूनख्वा और लाहौर, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पोठवार, अटक, झेलम, चकवाल, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात, मंडी बाउद्दीन समेत शुमाल मशरकी पंजाब में 4, 5 और 6 दिसंबर को यानी आने वाले हफ्ता एतवार और सोमवार के रोज़ ज़बरदस्त बारिश, तेज़ तूफ़ानी हवाओं, पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी और यालाबारी का इम्कान है। इस दौरान बाज़ इलाकों में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश और यालाबारी भी हो सकती है। ताहम वेदर लवर्स, फ़िलहाल मगरबी हवाओं के सबब बारिश का ये सिलसिला सिर्फ मुल्क के शुमाली इलाकों तक महदूद रहेगा। बलूचिस्तान के चंद एक इलाकों में भी हल्की बारिश और बर्फबारी हो सकती है। ताहम खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, पंजाब और बलूचिस्तान के बेशतर इलाकों में फ़िलहाल किसी अच्छी बारिश का इम्कान नहीं। ज़्यादातर मौसम खुश्क रहेगा, लेकिन वेदर लवर्स, शदीद और ख़तरनाक सर्दियाँ मुल्क भर में दिसंबर के पहले 10 दिनों के दौरान शुरू हो जाएंगी। पिछले 24 घंटों के दौरान सबसे कम दर्जा हरारत लेह में -8, स्कर्दू में -6 और ज़ियारत में -4 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया।